एक तरफ सरकार की उपलब्धियां गिनाई जा रही थी, वहीं दूसरी तरफ सिरोही से विधायक और मुख्यमंत्री के सलाहकार संयम लोढ़ा कुर्सी पर आराम से खर्राटे ले रहे थे। और ये हमारे विकास पुरुष आपके पास बीच में बैठे हैं, इन्होंने जो उपलब्धियां हासिल करवाई है और अभी भी लगे हुए हैं। ये बजट तो बाद में आएगा, बजट से पहले भी मुख्यमंत्री जी के सलाहकार, आप जान सकते हो मुख्यमंत्री जी के 5 ही सलाहकार है पूरे राजस्थान में, उनमें एक आपके जो साथी हैं। सिरोही में राज्य सरकार की 4 साल की उपलब्धियों पर बुकलेट जारी की गई, जिसके बाद जैसे ही जिले के प्रभारी मंत्री महेंद्र चौधरी ने सरकार की उपलब्धियां गिनाना शुरू किया, वैसे ही एमएलए संयम लोढ़ा सो गए। इन खर्राटों और अपनी झपकी पर क्या कह रहे हैं विधायक संयम लोढ़ा, सुनिए। हाँ सही है, मुझे झपकी आ गई थी। पिछले 3 दिन से लगातार सुबह जल्दी कार्यक्रम थे, तो सुबह 5 बजे नहा करके घर से 7-6 बजे निकल रहे थे, तो कार्यक्रम में अत्यधिक व्यस्तता के कारण कभी हो जाता है ऐसा, तो